जय हिंद दोस्तों, दिस सौरभ, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज इस वीडियो में आप लोग को साउंड कंपैरिजन देखने मिलेगा लॉन्ग पंजाब का। भाई मेरे सामने है ये रॉयल एनफील्ड की बुलेट 350 और वो है मेरी सजादी BS6 मॉडल क्लासिक 350। दोनों में लगा हुआ है लॉन्ग पंजाब। दोनों का साउंड टेस्ट करेंगे 1 बाय 1 और आप लोग को बताना है कि भाई दोनों में से किसका साउंड लाउड है। ठीक है, कॉमेंट करके मुझे बताइए या फिर दोनों का सेम लगा। ठीक, तो चलो स्टार्ट करते वीडियो को। सबसे पहले स्टार्ट करते भाई अपने क्लासिक 350 का बड़ा पंजाब। भाई कान फाड़ दिए भाई, मज़ा आ गया, कान फाड़ दिए इसने तो। चलो चलते अब बुलेट 350। अब इसकी बारी भाई, बड़ा पंजाब बुलेट 350। तो भाइयों कैसा लगा दोनों का साउंड, कमेंट में मुझे बताइए। भाई कान फट गए, सही बता रहा हूँ। दोनों के ही सुन के दोनों को ही सुन के दोनों के अच्छे लगे, लेकिन थोड़ा सा लाउड ये वाला था, है ना, पर्सनली अगर देखा जाए तो। एक और चीज़ भाई, अपन को ना इसका एक प्रूफ करा जाए किसका ज़्यादा लाउड है करके रेस पे ना। अपने पास एक भाई ये iPhone 12, इस पर एक ऐप डाउनलोड करके रखे हमने, डेसिबल काउंट करता हो। तो चलो इससे भी देख लेते हैं किसका ज़्यादा लाउड कैप्चर करता है। तो ये भाई ऐप आप लोग को दिख रहा होगा, तो चलो इसको स्टार्ट करो। देखो आप लोग को यहाँ दिख रहा होगा मैक्सिमम डेसिबल जो काउंट किया है इसने 116.7 116.7। ठीक है, ये था इसका मैक्सिमम। अब चलते हैं बुलेट 350X के पास, ये मेरी शहजादी का था। तो भाई इसकी जो फाइनल रीडिंग देखो आप लोग को दिख रहा होगा 121.1, मतलब 121.1 भाई। मतलब जो अपनी शहजादी है ना, उसके साउंड को इसने बीट कर दिया है। मीटर झूठ नहीं बोलेगा भाई, एप्पल के ऐप है, इस पर तो विश्वास कर सकते हो। जैसा कि मैंने बताया था पहले ही, इसका साउंड मुझे कुछ ज़्यादा ही लाउड लगा और ऐप ने भी प्रूफ कर दिया है। तो भाई यही था इस वीडियो में। आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमेशा की तरह शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। और मेरे चैनल पे नहीं हो तो भाई को सपोर्ट करो और सब्सक्राइब कर दो भाई को, चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।